ब्रांड एडवोकेसी विच पार्ट ऑफ द फनल? You remember there was one part of the funnel which was called as the revenue optimization part of the funnel, ROFU. Revenue optimization part of the funnel, where we were collecting feedbacks from the customers, we were giving them referrals, those all things we were giving it to them. So that was revenue optimization part of the funnel. Okay, so Google demo account we all have created in the analytics. Now tell me, from which of the following property, from which of these following property the Google Analytics demo account is collecting data? Google demo account for analytics collects data from which of the following property? Google search engine page, YouTube, Google merchandise store, or Gmail? Snigdha says C, Google Merchandise Store. Correct. Moving to the next question. From which of the following app, like in Google Analytics demo data, we had three properties in it. One was Google Analytics Universal Analytics. One was GA4. The third one was an app property. Now, GA4 was collecting data from which app property? Floodit, Firebase, Primer, YouTube app. Floodit, Firebase, Primer और YouTube app. किस में से वो data collect कर रहा था? App property. वापस क्वेश्चन दिखा रहा हूँ. फ्रॉम विच ऑफ द फॉलोइंग ऐप डू वी गेट गूगल एनालिटिक्स डेमो डेटा? किसके लिए? GA4 के लिए. GA4 बिकॉज इट वॉज अ प्रॉपर्टी दैट वॉज टेकिंग डेटा फ्रॉम वेब एंड एज वेल एज ऐप. इट वॉज अ कंबाइंड प्रॉपर्टी. सो फ्रॉम विच ऐप प्रॉपर्टी इट वॉज टेकिंग द डेटा? एंड इवन गूगल यूनिवर्सल एनालिटिक्स अभी इंस्टॉल्ड था एक ऐप में, वो ऐप क्या था? नो आंसर. सो इट इज फ्लडिट. जिस तरीके से गूगल एनालिटिक्स में, यूनिवर्सल एनालिटिक्स में या गूगल GA4 में, दोनों में वेबसाइट कौन सा यूज हो रहा था? गूगल मर्चेंडाइज स्टोर. उसी तरीके से ऐप डेटा किसका यूज हो रहा है? वो फ्लडिट का यूज हो रहा था. ठीक है, मूविंग टू द नेक्स्ट वन. Which of the following is not a report in Google Analytics? Audience report, acquisition report, behavior report, evaluation report. इस चारों में से कौन सा report exist नहीं करता है Google Analytics में? Which of the following is not a report in Google Analytics? Evaluation, correct. Evaluation is not a report in Google Analytics. What cannot be added as a property in Google Analytics? इसमें से क्या as a Google Analytics property cannot be added? Which of the following cannot be added as a Google Analytics property?
एनी आंसर? करेक्ट स्निग्धा, लोकेशन प्रॉपर्टी कैन नॉट बी एडेड, सो देर इज़ नथिंग कॉल्ड एज अ लोकेशन प्रॉपर्टी, आइदर वेबसाइट प्रॉपर्टी है या ऐप प्रॉपर्टी है या फिर कंबाइंड प्रॉपर्टी है वेबसाइट और ऐप मिला के. सो विद दैट वी एंड द क्विज एंड विल स्टार्ट विथ सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन. एनालिटिक्स में अभी तक इफ़ यू हैव एनी डाउट्स लेट मी नो. If anyone is having any doubt related to analytics, okay, we'll move ahead to the fourth module, search engine optimization. और थोड़ा देखते हैं. लेट अस फर्स्ट अंडरस्टैंड कि वाई दिस कॉन्सेप्ट ऑफ सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन और सर्च इंजन केम इन टू एग्जिस्टेंस. वेन इट ऑल स्टार्टेड द 1990s, दैट टाइम वेन द इंटरनेट स्लोली स्टार्टेड बिकमिंग पॉपुलर, क्या द वर्ल्ड वाइड वेब दिस स्टार्टेड गेटिंग पॉपुलर एंड इट वॉज गिवन इन द हैंड ऑफ पीपल टू स्टार्ट कमिंग ऑन द वर्ल्ड वाइड वेब बाई क्रिएटिंग देयर ओन वेबसाइट. तो सडनली अ फ्लड ऑफ वेबसाइट डेवलपर्स, फ्लड ऑफ वेबसाइट ओनर्स स्टार्टेड कमिंग इन विद देयर ओन वेबसाइट एंड देर वेर लाइक थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ वेबसाइट्स गेटिंग क्रिएटेड एवरी डे. तो जैसे जैसे www पॉपुलर होता गया, इंटरनेट पॉपुलर होता गया, वैसे वैसे द नंबर्स ऑफ वेबसाइट started increasing. But just one question to you all, means these websites were designed or made for whom? Simple, these websites were designed for whom? Just think, no, when we create a website, do we create it for ourselves or do we create it for the user, those who are going to come to our website? Obviously the answer will be the end users, because website bana kiske liye rahe, unhi ke liye rahe hain ki wo aayenge, wo kuch collect karenge hamare se information ya apna information chhod ke jayenge, yahi hai. To these were made for the users, but users, when these were made, no, users did an option to hit to the right website. क्या हुआ, मान लीजिए एक न्यूज़ वेबसाइट है, आज हम लोगों ने वी स्टार्टेड अ न्यू न्यूज़ वेबसाइट एंड दिस न्यूज़ वेबसाइट माई यूजर डजेंट नो अबाउट द URL ऑफ दिस न्यूज़ वेबसाइट, तो विल ही बी एबल टू विजिट माई वेबसाइट? अनटिल एंड अनलेस ही नोज द एंटायर URL एड्रेस, ही विल नॉट बी एबल टू विजिट माई न्यूज़ वेबसाइट. Like for example, someone wants to reach out to me on a call. Until and unless he is having my entire phone number, the 10-digit number, will he be able to reach out to me? नहीं. तो याद कीजिए, जिस तरीके से फ़ोन नंबर्स के लिए कुछ बनाया गया, सबसे पहले what was made to store all the phone numbers? I want your answers. What was the thing that was made to store all the answers, all the phone numbers? Directories. Correct. उसी तरीके से web pages के website directories बनाए गए. क्या बनाए गए? The first few web directories were made. And how these web directories worked? They used to just store the information, segregating it into different categories, like
कोई न्यूज़ का वेबसाइट है तो न्यूज़ का है, कोई स्पोर्ट्स का है पोर्टल तो स्पोर्ट्स का है. इस तरीके से दे यूज टू लिस्ट डाउन ऑल द वेबसाइट्स दैट वर अवेलेबल. लाइक इन द सेम केस इन आवर टेलीफोन डायरेक्टरीज व्हाट इट यूज टू हैव इज बेस्ड ऑन द पिन कोड. लाइक बेस्ड ऑन द पिन कोड इट विल हैव ऑल द नंबर्स अरेंज्ड इन अ अल्फाबेटिकल ऑर्डर. सो यू नीड टू नो एग्जैक्टली द पर्सन हुम यू वॉन्ट टू कॉल एंड देन यू कैन get the number from the directory. It was a process. Similarly, in web directories, the same thing was happening. Only segregation of websites were done and they were stored. But there was a problem. There were so many websites that were coming in. Some didn't open. Some were spammy websites. There were many challenges. The people or the end user doesn't know most of the time which one to hit or which website to follow. और धीरे धीरे जैसे ही मीन्स द नंबर ऑफ वेबसाइट स्टार्टेड इंक्रीजिंग इट वॉज डिफिकल्ट फॉर वेब डायरेक्टरीज टू स्टोर ऑल द इन्फॉर्मेशन. सो वेन देर वॉज दिस प्रॉब्लम अ सॉल्यूशन केम इन एंड दीज वेयर सर्च इंजिन्स. वॉट वॉज द सॉल्यूशन बींग प्रेजेंटेड? द सॉल्यूशन प्रेजेंटेड वॉज सर्च इंजिन. अब ये सर्च इंजिन क्या करेगा? सर्च इंजिन विल सेम वे इट विल कीप a directory or repository of all the websites but based on certain guidelines it will also rank them. क्या बोल रहे हैं? सर्च इंजन क्या करेगा? इट इज सेम एज अ रिपोजिटरी और डेटा बेस ऑफ ऑल द वेबसाइट्स. देर आर सम की सिमिलरिटी बिटवीन वेब डायरेक्टरीज एंड सर्च इंजिनस द वे दे स्टोर डेटा. But what it does extra was, based on certain guidelines, it used to rank them or index them. वो इन सारे websites को index करता है और based on certain guidelines or algorithms, it used to rank them. And you will be surprised to know, Google was not the first one to come up with this concept. It was Yahoo who came up with this concept of search engine. लेकिन सर्च इंजन में एक रिजल्ट शो करे, रिलेवेंट रिजल्ट शो करे, उसके लिए दे हैव टू यूज अ सर्टन सेट ऑफ रूल्स विच वेयर कॉल्ड एज द एल्गोरिदम्स. आई होप इतना दूर तक क्लियर है. एनी डाउट टिल हियर? सिंपल कॉन्सेप्ट. एट फर्स्ट व्हेन websites were starting to populate, so there were some companies that came up with the concept of web directories. So what they did, they used to store all the information about the website, segregating into different categories or niches, but they failed to rank them or give them proper weightage, like which website is which website is good for the consumer, which website is spammy. So they couldn't do that, and with sudden rise of so many websites coming in, they were unable to cope up with their volume. So then came the concept of search engine. And in order to rank your website or your property on search engine result page, we call it a SERP, search engine result page, you need to follow certain guidelines or recommendations that Google only releases, right? Now, but there are some myth around SEO. सबसे पहला myth जो लोगों को लगता है कि SEO, because it is a set of processes. Ultimately, what it is set of processes. Set of processes means, let's suppose you are going and searching a concept like career in digital marketing. Ab career in digital marketing, aap jab search kar rahe hain, what are your expectation? What do you expect as answer? Maan lijiye question hai ki what is a career in digital marketing? So what would be you expecting as an answer? You can unmute and say. Like it will give result of top 5 colleges from where you can study or websites. Okay. So it will give result of top 5 colleges from where you will be studying digital marketing. So college results it will be showing.
और क्या दिखा सकता है? और क्या दिखा सकता है? इट कैन टॉक अबाउट हाउ दिस इंडस्ट्री इज ग्रोइंग, इजंट इट? हाउ दिस इंडस्ट्री इज ग्रोइंग, लाइक वेयर टू डू दिस कोर्स फ्रॉम, डिजिटल मार्केटिंग इफ दिस इंडस्ट्री इज ग्रोइंग, ये सब दिखाना चाहिए. बट इंस्टेड ऑफ ऑल दिस, वेन यू क्लिक्ड ऑन करियर इन डिजिटल मार्केटिंग, इट वॉज अ पेज विथ एन एडवर्टाइजमेंट ऑफ अ कॉलेज ओनली. इट वॉज एन एडवर्टाइजमेंट ऑफ कॉलेज. इट वॉज सेइंग व्हाई यू शुड डू इट फ्रॉम अस, व्हाट इज द कोर्स फीस, व्हाट इज द सिलेबस, दीज ऑल थिंग्स इट इज टॉकिंग अबाउट. सो विल इट बी यूजफुल फॉर यू दिस पेज, और विल दिस पेज बी यूजफुल फॉर यू? Will the first one will be useful for you, or the second one will be useful for you? Second one, sir. Because it is directly talking about just one college, and the advertisement of the college is there. You don't know about this college. Your question was, I am looking for a career in digital marketing. So whether I should go for digital marketing or I shall not go for digital marketing? What is the future of digital marketing in India? Which are the colleges that are giving a course in digital marketing? So you are looking for an unbiased result, not an advertisement. Guys, making sense? Yes, sir. Yes, sir. You are looking for an unbiased opinion, and you are not looking for an advertisement. You are not looking for an recommendation. You are looking for a recommendation. कि कोई recommend करे क्या बेहतर है. But you are not looking for an advertisement. So this case, this page should not rank, and this is not relevant to you. समझ में आया? तो ये क्या है? Search engine optimization में you will have this set of guidelines already described. Means your content must be relevant. We will learn at one point. Query, आपने query raise किया. Query और result के बीच में relevancy होना चाहिए. If there is no relevancy between query and result, you will not be using Google. You will go to some other search engine. Every time when you search something, and hopefully if you were using internet, probably you would be using internet in 2012-10, the way Google used to show result and the relevancy of result has drastically improved. हो सकता है उस जमाने में जब आप एप्पल मारते हो तो एक रेड एप्पल दिखा रहा हो, लेकिन अभी आपके सर्च के बेस्ड पे, मतलब आपने फ्लिपकार्ट पे जाके सर्च किया है, अमेजोन पे जाके सर्च किया है, एप्पल के वेबसाइट पे थोड़ा टाइम बिताया है, उसके बाद आप सर्च करें तो हो सकता है आपको वो एप्पल ब्रांड के बारे में दिखाए. तो दीज ऑल थिंग्स हैव चेंज्ड ओवर पीरियड ऑफ टाइम, और ये एल्गोरिथम अपडेशन के वजह से होता है. तो मोटा मोटी बात क्या है कि SEO सेट ऑफ प्रोसेसेस है, इट इज़ नॉट अ क्विक फिक्स. ये कोई क्विक फिक्स नहीं है कि आपने वो सेट ऑफ प्रोसेसेस को फॉलो कर लिया तो इमीडिएटली सर्च इंजन रिजल्ट पेज पे आपका रैंकिंग होना स्टार्ट हो जाएगा. ये बात हमेशा ध्यान रखिए, इट इज नॉट अ क्विक फिक्स, इट इज सेट ऑफ प्रोसेसेस. नंबर टू मिथ, वी रैंक वेबसाइट. ये एक मिथ है कि वी यूज टू रैंक वेबसाइट ऑन सर्च इंजन, बट द ट्रूथ इज वी आर रैंकिंग पेजेस. व्हाट आर वी रैंकिंग? वी आर रैंकिंग पेजेस ऑफ अ वेबसाइट. जैसे किसी भी वेबसाइट में बहुत सारे पेजेस होते हैं, अबाउट अस है, होम पेज है, सर्विसेज पेज है, तो ब्लॉग्स हैं, ठीक है. तो वी आर यूजिंग SEO टेक्निक्स टू नॉट रैंक अ वेबसाइट बट रैंक पेजेस. ये क्लियर है आपको? और इफ यू हैव डाउट यू कैन आस्क हियर, सर कैसे हुआ? इवन वेन यू आर, लेट सपोज www.lpu.com, when you type lpu.com, you are coming to the homepage of LPU. ये by default क्या है? ये एक homepage है LPU का, ये website का एक page है. तो we are ranking on Google, जो भी result आपको दिखा रहा है ना, those results are the result of pages and not the website itself. Okay? Clear? अब समझते हैं तो फिर SEO क्या हुआ. SEO हम लोगों ने तो बात कर लिया, SEO इज अ सेट ऑफ प्रोसेसेस, और इस सेट ऑफ प्रोसेस को अगर फॉलो किया जाएगा तो क्या होगा?
इस सेटअप प्रोसेस को अगर फॉलो किया जाएगा तो रिजल्ट बेटर होते जाएंगे सर्च इंजन रिजल्ट पेज पे, यू विल बी गेटिंग बेटर रिजल्ट्स ऑन द सर्च इंजन रिजल्ट पेज। तो बेसिक डेफिनेशन अगर एसईओ के बारे में बात किया जाए, इट इज़ अ सेटअप प्रोसेस डिजाइन टू इम्प्रूव द अपियरेंस एंड पोजिशनिंग ऑफ वेब पेजेस इन ऑर्गेनिक रिजल्ट। ठीक है, किसमें? ऑर्गेनिक रिजल्ट में। आपको भी पता है कि जब भी हम लोग एक सर्च इंजन रिजल्ट पेज देखते हैं तो देर आर सम सेट ऑफ एड्स हियर, सम सेट ऑफ एड्स इन द बॉटम एंड वॉट एवर प्रेजेंट इन द मिडल आर ऑर्गेनिक रिजल्ट, दीज आर नॉट पेड रिजल्ट्स। द पेड रिजल्ट्स आर एट द टॉप एंड एट द बॉटम विथ एड बींग रिटन ऑन इट या स्पॉन्सर्ड बींग रिटन ऑन इट, वो तो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस, बट इन गूगल मोस्टली विल फाइंड इट एज रिटन ऑन एड। ठीक है, इतना दूर क्लियर? Now, so what are the different types of search engine optimization? सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन जब आप लोग करेंगे तो क्या क्या डिफरेंट टाइप ऑफ टेक्निक्स हैं या प्रोसेस हैं जिसको हम लोग को फॉलो करना होता है। पहले समझते हैं ऑन पेज, उसके बाद आएंगे ऑफ पेज और टेक्निकल। ब्रॉडली तीन तीन क्लासिफिकेशन है एंड वी हैव फर्स्ट इज ऑन पेज, ऑफ पेज एंड टेक्निकल। नाम से बताइए क्या लगता है ऑन पेज क्या होगा? बाय लुकिंग एट द नेम व्हाट डू यू थिंक विल बी ऑन पेज एसईओ? कंटेंट्स दैट आर ऑन पेज वेब पेज। ओके, कंटेंट दैट आर ऑन वेब पेज, करेक्ट। देन देन गुड वन, वी हैव कंटेंट एज वन ऑफ द पैरामीटर्स ऑन पेज में, और हम लोग कॉन्टेंट के बारे में जस्ट बात किए ना, रिलेवेंसी होना चाहिए क्वेरी और रिजल्ट के बीच में, रिलेवेंसी होना चाहिए। तो कॉन्टेंट वन पार्ट है, देन और क्या हो सकता है? हम लोग कॉमनली व्हेन वी विजिट अ वेबसाइट, जस्ट थिंक अबाउट ना, व्हेन एवर यू आर विजिटिंग अ वेबसाइट और अ वेब पेज, व्हाट आर द थिंग्स दैट यू लुक एट अ वेब पेज? क्या क्या दिखता है आपको? एक तो कॉन्टेंट दिखता है, नेक्स्ट क्या दिखता है आपको उस वेबसाइट के पेज में, और क्या होता है? गाइज आई कैनॉट सी द चैट, यू कैन अनम्यूट योर सेल्फ एंड स्पीक। थिंक नो, व्हेनेवर यू आर विजिटिंग अ वेबसाइट व्हाट आर द डिफरेंट टाइप ऑफ थिंग्स दैट यू आर लुकिंग एट? वन इज कंटेंट, कंटेंट इन द फॉर्म ऑफ टेक्स्ट और इन द फॉर्म ऑफ इन द फॉर्म ऑफ images, correct, in the form of images, in the form of videos, so these all things we look on the website, isn't it? Text आता है, images आता है, videos आता है, तो जो भी चीज़ आपको इस website पर दिख रहा है in the form of content, और कुछ backend भी है जो आपको नहीं दिख रहा है, जो system समझता है, कैसे समझता है, क्या समझता है देखेंगे, जो system समझता है, लेकिन वो कंटेंट के बारे में ज़्यादा बताता है सिस्टम को, किसको? बॉट्स को, बॉट्स को ज़्यादा बताता है कंटेंट के बारे में। दीज आर ऑल ऑन पेज एसईओ, दीज फॉल अंडर ऑन पेज एसईओ। ऑप्टिमाइजेशन ऑफ ऑल दिस थिंग्स, ऑप्टिमाइजेशन ऑफ टेक्स्ट, ऑप्टिमाइजेशन ऑफ इमेज, ऑप्टिमाइजेशन ऑफ वीडियो, दे फॉल अंडर ऑन पेज। एग्जाम्पल, ऑप्टिमाइजेशन ऑफ इमेज, द इमेज शुड बी रिलेवेंट। अब images have certain meta descriptions, so उसके meta descriptions उस image को define कर रहे होंगे, ये image क्या है, so these all will come under on page. So basically we are talking about in on page website के ऊपर, on the website itself, ठीक है, on the website itself. So whatever changes has to be done, it is has to be done. We were learning WordPress, so WordPress dashboard से, वर्डप्रेस के डैशबोर्ड से उस वेबसाइट के ऊपर जो चेंजेस करना है हो गया वो ऑन पेज। अब आते हैं ऑफ पेज क्या है? एनीथिंग यू डू आउटसाइड ऑफ योर वेबसाइट, क्या है? एनीथिंग दैट यू डू आउटसाइड ऑफ योर वेबसाइट, दिस विल बिकम ऑफ पेज। एग्जाम्पल, लेट अस टेक एन एग्जाम्पल, yourstory.com, क्या है yourstory.com? हम लोग लाइव देखते हैं इसको एक बार, हाँ ठीक है।
क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, दोज हु आर इंटरेस्टेड इन वॉलेंटियरिंग कैन गो टू सर्वोहम ट्रस्ट वेबसाइट एंड फिल इन द फॉर्म दैट डिटेल्स देयर एरिया ऑफ इंटरेस्ट. लेट अस क्लिक ऑन दिस एंड वेयर हैव वी कम राइट नाउ, कहाँ पहुँच गए हम लोग, वी केम टू देयर वेबसाइट. इसको कहते हैं बैकलिंक. क्या कहते हैं इसको, इसको कहते हैं हम लोग बैकलिंक. जब भी हम लोग एक वेबसाइट से किसी और वेबसाइट को लिंक करते हैं तो हम लोग उसको कहते हैं एक बैकलिंक. और गूगल इसी चीज़ को यूज़ करता है ऑफ पेज एसईओ के टेक्निक्स में ऑप्टिमाइज करने के लिए. जैसे कि बहुत सारे एनजीओ हैं, बट हाउ मेनी ऑफ द एनजीओ डू वी नो. बट व्हेन इट इज़ व्हेन एन आर्टिकल इज पब्लिश्ड इन अ प्लेस लाइक योर स्टोरी डॉट कॉम, दैट मीन्स दिस दीज पीपल आर डूइंग समथिंग ग्रेट. गूगल को भी वहाँ से, तो गूगल के बॉट को क्या होगा, अब हम लोग एक हाई अथॉरिटी वाले वेबसाइट से, मतलब हाई अथॉरिटी मतलब यहाँ पे ज़्यादा क्रेडिबिलिटी है इस वेबसाइट का, तो एक हाई क्रेडिबिलिटी वाले वेबसाइट से अपने वेबसाइट पे हम लोगों ने एक लिंक लगाया हुआ है. तो ये एक्टिविटी क्या है, ये मेरे वेबसाइट के बाहर में कर रहा हूँ, ये मैं कहाँ कर रहा हूँ, ये योर स्टोरी के पेज पे हो रहा है. तो ये दिस बिकम्स एन ऑफ पेज एक्टिविटी. क्लियर है? ऑन पेज में हम लोग क्या कर रहे थे, अपने ही वेबसाइट पे कर रहे थे. ऑफ पेज में क्या कर रहे हैं, ऐसा कोई भी एक्टिविटी जो हम लोग अपने वेबसाइट के बाहर कर रहे हैं, तो दैट बिकम्स ऑफ पेज. हेलो, सो डू वी नीड एनी परमिशन फ्रॉम द वेबसाइट? यस यस यस, देयर आर मेनी वेबसाइट्स दैट विल चार्ज यू फॉर क्रिएटिंग बैकलिंक्स. जैसे योर स्टोरी डॉट कॉम भी है ना, सो यू कैन, मतलब अंडर PR एक्टिविटीज, if you are doing something good you can approach to them and they will charge you for an article coverage with a link on their website. So you are not going to put anything on them, they will write an article or they will collect the things, they will publish the article. But there are other website in off page link building hum log dekhenge jahan pe humko jaake article submit karna hai apne link ke sath, so it will get published. Wo link building activity ke dauran hum log us cheez ko dekhenge, theek hai? Because we cannot get into any other website and put our content or article, no. So it has to go through a process, and most of these websites, they charge you for an article coverage. Now what is technical SEO? एक तो समझ में आ गया on page जो अपने website के ऊपर ही कर रहे हैं content को लेके, मतलब मान लीजिए हमको keyword को डालना है तो our primary keyword should go in the H1 tag. ये चला गया अपना ऑन पेज में कि हम लोग H1 टैग में अपना प्राइमरी कीवर्ड को डालेंगे, ये हो गया. और ये हमको बताता कौन है, ये थोड़ी कोई ऊपर से आके बता रहा है, ये गूगल के रिकमेंडेशन ही हमको बताते हैं कि यू शुड कीप योर प्राइमरी कीवर्ड इन द H1 टैग. ठीक है, अब आएंगे टेक्निकल SEO. व्हाट इज टेक्निकल SEO? एग्जांपल लेता हूँ कुछ, जैसे साइट के स्पीड के बारे में जब बात हो कि एक साइट कितने जल्दी एक डेस्कटॉप पे या फिर एक मोबाइल पे लोड हो रहा है, तो ये चले जाएगा टेक्निकल SEO के तरफ. इसके ऑप्टिमाइजेशन के बारे में जब भी हम लोग बात करेंगे ये चल जाएगा टेक्निकल SEO. जब भी हम लोग बात करेंगे साइट के सिक्योरिटी के बारे में, जैसे एग्जांपल HTTPS या HTTP, ये हम लोग पर्टिकुलरली कोई भी एक पेज पे नहीं कर रहे हैं. जैसे ऑन पेज एक्टिविटी क्या था, ऑन पेज एक्टिविटी एक पर्टिकुलर पेज पे हम लोग कर रहे थे, है ना, मोटा मोटी समझो. H1 टैग उस पेज के H1 टैग में ये कीवर्ड होना चाहिए, उस पेज के डिस्क्रिप्शन में कीवर्ड्स होने चाहिए, तो ये हम लोग पेज के ऊपर कर रहे हैं ऑन पेज में. लेकिन टेक्निकल क्या है, टेक्निकल है साइट वाइड. क्या बोल रहा हूँ मैं, इट इज साइट वाइड. जो भी हम लोग कर रहे हैं मोस्टली एंटायर वेबसाइट के लिए हम लोग कर रहे हैं, चाहे साइट स्पीड को ऑप्टिमाइज करना हो तो पूरे वेबसाइट के स्पीड को ऑप्टिमाइज कर रहे हैं, चाहे सिक्योरिटी में HTTPS लगाना हो तो पूरे एंटायर वेबसाइट पे हम लोग HTTPS लगा रहे हैं. तो चाहे उसके कोई भी सर्विस पेज पे जाओ या ब्लॉग पेज पे जाओ, कहीं भी जाओ, URL के एक्सटेंशन जो मतलब पहला पार्ट है वो HTTPS होगा. तो दीज ऑल थिंग्स
तीसरा जैसे मोबाइल फ्रेंडलीनेस, मोबाइल फ्रेंडलीनेस या मोबाइल ऑप्टिमाइजेशन, ये भी जाएगा टेक्निकल एसईओ में। क्यों? पूरे वेबसाइट को हम लोग मोबाइल के लिए ऑप्टिमाइज कर रहे हैं। क्लियर हुआ ब्रॉडली? अभी इसके ऊपर डिटेल में जाएंगे, आधा आधा घंटा एक एक घंटे का सेशन लगने वाला है हर एक में, कि ऑन पेज में क्या क्या एक्टिविटीज़ होता है, ऑफ पेज में क्या क्या होता है, टेक्निकल में क्या क्या होता है। लेकिन फॉर ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग की ब्रॉडली वी कैन क्लासीफाई एसईओ एक्टिविटीज़ और एसईओ ऑप्टिमाइजेशन एक्टिविटीज़ इनटू थ्री कैटेगरीज, ऑन पेज एक्टिविटीज़, ऑफ पेज एक्टिविटीज़ एंड टेक्निकल एसईओ एक्टिविटीज़। आई होप दैट इज़ क्लियर। इफ़ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क। बेसिक स्ट्रक्चर हम लोग समझने का कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना। अब आते हैं एसईओ यूज़ कौन कर रहा है। तो एसईओ बड़ा सिंपल चीज़ है कि जिस किसी को भी वेब्स मतलब ऑर्गेनिकली ऊपर आना है सर्च इंजन रिजल्ट पेज पे, और ऐसा कोई कौन नहीं चाहता है। ऐसा ब्लॉगर्स चाहते हैं जो लोग इसको एज अ सोर्स ऑफ इनकम की तरह देख रहे हैं। कई बार आप लोगों को ये डाउट होता होगा सर इतना सारा इन्फॉर्मेशन लोग क्यों फ्री में डालते हैं, उनको ऐसा क्या बेनिफिट होता है, इतना सारा आर्टिकल लिख रहे हैं, इतना सारा चीज़ फ्री में डाल रहे हैं, उनको क्या बेनिफिट होता है। इन्विटेशन आंसर टू दैट, कभी कोई किसी ने सोचा इस लाइन में और ऐसा उनको आंसर लगाओ कि ये आंसर हो सकता है शायद, कि लोग इतने सारे आर्टिकल्स, इतने सारे कॉन्टेंट, इतने वैल्यूएबल कॉन्टेंट क्यों छोड़ते हैं। क्या फ़ायदा उनको इतना छोड़ के? मान लीजिए व्हेन यू आर सर्चिंग फॉर आईबीपीएस एग्जाम्स, तो आईबीपीएस एग्जाम्स के बहुत सारे आपको आर्टिकल मिल जाएंगे कि नेक्स्ट आईबीपीएस एग्जाम कब होने वाला है, नेक्स्ट एसएससी एग्जाम कब होने वाला है, क्या डेट है, क्या आपको प्रिपेयर करना चाहिए वगैरह वगैरह, इतने सारे चीज़ें। तो क्या फ़ायदा होता होगा उनको? मान लीजिए हम लोग यहाँ पर लिखते हैं ये तो IBPS आ गया, अब बाइजूज लिख रहा है इसमें IBPS रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन बैंक एग्ज़ाम, करियर पावर डॉट इन लिख रहा है IBPS एग्ज़ाम के बारे में, गेट माई क्या है, गेट माई यूनिवर्सिटी UNI ये लिख रहा है, शिक्षा.com ये लिख रहा है। तो एक बार देखते हैं इन लोग क्या, इनका रेवेन्यू मॉडल क्या है, समझते हैं थोड़ा। बाइजूज ये लिख रहा है, बाइजूस पूरा डिटेल दे दिया है, January 16, 2022 में ये है IBPS कंडक्ट्स फॉलोइंग एग्जाम्स, टेबल ऑफ कंटेंट सब दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पे एक छोटा सा ऐड दिख रहा है ना, करेंगे क्लिक उस पर करेंगे, सारा डिटेल है यहाँ, डाउनलोड PDF भी है, एक एक करके देखते हैं। हाँ डाउनलोड PDF क्लिक करता हूँ, यहाँ क्या मांग रहा है, यहाँ मोबाइल नंबर अपने को मांग रहा है कि मोबाइल नंबर दीजिए एंड देन यू कैन डाउनलोड दिस फ्री PDF। इस तरीके की चीज़ों को क्या कहते हैं, इस तरीके की चीज़ों को क्या कहते हैं कि व्हेन यू एक्सचेंज सर्टेन इन्फॉर्मेशन इन एक्सचेंज ऑफ डिटेल्स ऑफ योर कस्टमर या प्रोस्पेक्ट्स, इस चीज़ों को क्या कहते हैं। ये IBPS RRB 2021 वैकेंसी कौन डाउनलोड करेगा, आप करेंगे क्या? करेक्ट, ट्यूशन और कोचिंग समथिंग। हाँ, तो ये PDF यहाँ पे क्या काम कर रहा है, ये PDF को हम लोग क्या कहते हैं मार्केटिंग के टर्म में, ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग के टर्म में, ये जो PDF है ये किस तरीके का काम कर रहा है? आप लोगों ने लीड मैग्नेट सुना है? लीड मैग्नेट क्या होता है, कोई ऐसा चीज, कोई ऐसा कंटेंट, पीस ऑफ कंटेंट जिसके लिए आपका प्रोस्पेक्ट कस्टमर अपना कुछ डिटेल छोड़ के चले जाए, अपना कॉन्टैक्ट डिटेल डाल के चले जाए, मैग्नेट की तरह घिंचा चले आए उसके तरफ। लीड मैग्नेट, नाम से ही पता चल रहा है कि लीड को अट्रैक्ट करने के लिए, लीड के डिटेल को कैप्चर करने के लिए हम इस टूल को यूज़ करते हैं। तो ये एक लीड मैग्नेट है क्या?
डाउनलोड पीडीएफ हियर, मतलब ये जो पीडीएफ है ये एक लीड मैग्नेट है। अब नेक्स्ट देखते हैं इस वेबसाइट पे, ये था एक एडवर्टाइजमेंट, योर वन स्टॉप डेस्टिनेशन फॉर ऑल बैंकिंग एग्जाम प्रिपरेशन। मैं जैसे ही उस पर क्लिक किया मैं पहुंच गया यहाँ पे, और ये बायजूस अपना एड बता रहा है अभी कि आप हमारे साथ प्रिपेयर कर सकते हैं बैंकिंग एग्जाम्स के लिए। ठीक है, तो क्या फ़ायदा हुआ इनको डायरेक्टली, इनको डायरेक्टली हो सकता है एक एनरोलमेंट मिल जाए। यहाँ देखो वापस वो फ़ोन नंबर मांग रहा है, या फिर लॉगिन करो ईमेल के साथ, और यहाँ पे वो क्या बेचेंगे, यहाँ पे अपना वो टेस्ट सीरीज़, ऑनलाइन क्लासेस, फ्री वीडियोज़, ये सब बेचेंगे एग्ज़ाम्स के लिए। ठीक है, इतना दूर क्लियर। अब आते हैं दूसरा, देखते हैं वेबसाइट, दूसरा भी तो देख रहे थे, करियर पावर। करियर पावर का क्या प्रोडक्ट है, हाउ टू प्रिपेयर फॉर दिस एग्जाम, मोबाइल नंबर दे दो, हम लोग आपको फ्री काउंसलिंग करेंगे, और फिर लास्ट में कहीं ना कहीं एक अपसेल होगा अपने कोर्स के बारे में। सो लर्न बेटर, स्कोर बेटर इन योर गवर्नमेंट एग्जाम्स, इंस्टॉल द ऐप, सब समझ में आया। एक वैल्यूबल कॉन्टेंट लिखने के वजह से दे आर रैंकिंग ऑन द टॉप, दे आर यूजिंग SEO टेक्निक्स टू रैंक ऑन द टॉप। एंड यहाँ से क्या होगा, यहाँ से उनको एडमिशन्स के लिए, जैसे अगर हम लोग यहाँ जाएंगे तो किस चीज़ के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो, क्या कर रहे हो, पूरा कैप्चर हो रहा है। ठीक है, बायजूस देख लिया हमने, ये देख लिया, नेक्स्ट हम लोगों ने एक और खोला था गेट माई यूनिवर्सिटी, गेट माई यूनिवर्सिटी, तो ये भी एक तरीके से लीड का ही प्लेटफॉर्म होगा, जहाँ पे आप कुछ डिटेल छोड़ेंगे, जैसे यहाँ पे डिस्टेंस लर्निंग कोर्सेज एडमिशन 2022 अप्लाई नाउ करेंगे, तो यहाँ पे वो डिटेल आपको मांग लेगा। ठीक है, वाई चूज डिस्टेंस लर्निंग, सब चीज़ यहाँ पे मांग लिया, और फिर दे विल गो अहेड एंड सेल दिस लीड टू द यूनिवर्सिटी, जिस कोर्स के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं या जो भी, क्योंकि यहाँ पे पूछ रहे हैं ना आप क्या कोर्स चूज़ कर रहे हैं, डिस्टेंस में MCA, MBA, BCA, तब इनको, इनके पास कोई अगर कॉलेज जाएगा कि हमें लीड चाहिए MBA एडमिशन्स के लिए, तो उन लोग क्या करेंगे, ये लीड उनके पास ऑलरेडी फिल्ड अप होगा, ये लीड उनको वो पास ऑन कर देंगे। ठीक है, और इन लोग क्या दे रहे हैं, इन लोग इस लीड के अगेंस्ट में एक फ्री काउंसलिंग कॉल दे रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है दे आर गिविंग अ फ्री काउंसलिंग कॉल। शिक्षा भी वहीं, शिक्षा भी एक लीड जनरेशन वेबसाइट ही है। अब शिक्षा एक और तरीके से भी पैसा कमा रही है, वो है एड्स। ये देखो यहाँ पे एड चल रहा है ना, पढ़ने का प्रेशर मतलब प्लान करो, ये एक ऐड चल रहा है टाटा का, टाटा स्टडी का, तो इस ऐड से भी शिक्षा को पैसा आ रहा है, तो ऐड रेवेन्यू शिक्षा कमा रही है। ठीक है, गेटिंग माई पॉइंट, कि किस तरीके से ब्लॉगर्स कॉमनली यूज़ कर पाते हैं, और बिजनेस ओनर्स बाय डिफ़ॉल्ट हमको पता है बिजनेस ओनर्स तो यूज़ करेंगे ही करेंगे इस चीज़ों को, SEO को, ताकि वो टॉप ऑफ द सर्च रिजल्ट में आ सकें, एंड वंस दे आर ऑन द टॉप ऑफ द सर्च रिजल्ट दे आर हैविंग अ चांस ऑफ गेटिंग मोर ट्रैफिक टू देयर वेबसाइट, एज एंड वेन मोर ट्रैफिक गेट्स इन टू देयर वेबसाइट दे विल बी हैविंग मोर कन्वर्जन। सिंपल ट्रैप। अब ये जो वेबसाइट है, एन अनएक्सपेक्टेड एरर हैज ऑकर्ड, सो आई एम नॉट टेकिंग एन एक्शन हियर। मैं क्या करूँगा, मैं आ जाऊँगा, मैं इसको क्लोज कर दूंगा, या फिर आई विल कम बैक। तो इससे क्या हुआ, गूगल को पता चला कि इस वेबसाइट पे बहुत सारे लोग आ तो रहे हैं लेकिन विदाउट टेकिंग एन एक्शन दे आर लीविंग द वेबसाइट। तो स्लोली व्हाट विल हैपन, आज IBPS एग्जाम्स के लिए आप, हम लोग सर्च किए तो यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है, 10-15 दिन बाद सर्च करना, ये यहाँ पे नहीं होगा, क्योंकि गूगल के बॉट्स को ये समझ में आ जाएगा कि इस वेबसाइट पे कोई रिलेवेंट चीज़ नहीं है, और इसका जो रिजल्ट दिखा रहा है रिजल्ट पेज है ही नहीं, एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो उस लोग क्या करेंगे, इन लोग इस पेज को नीचे पुश कर देंगे। ठीक है, क्लियर। एफिलिएट मार्केटर्स, एफिलिएट मार्केटर्स कौन है गाइस, हु ऑल आर एफिलिएट मार्केटर्स, एफिलिएट वर्ड सुना है आप लोगों ने ना, जरूर सुना होगा, इतना इंटरनेट में हमेशा फैला हुआ रहता है, सो यू मैट हैव हर्ड दिस वर्ड, बट व्हाट डज दैट मीन एग्जैक्टली, एफिलिएट, एफिलिएट मार्केटिंग,
don't have to give me the right definition, exact definition. What you think it would be? And how they would be earning money? कई जगह पे आपने देखा है ना affiliate marketer लिखा हुआ रहता है, तो who are they and how they are earning money? Snigdha, Sashwat, Venkat. Affiliate marketer कौन है एंड हाउ ही और शी वुड बी अर्निंग मनी? क्या कॉन्सेप्ट है एफिलिएट मार्केटिंग का? किसको कोई आइडिया? इफ इट इज यस यस नो नो आई विल एक्सप्लेन. नो आइडिया. देखो तुमको ट्रेडर्स पता है क्या होता है? ट्रेडर्स हाँ क्या क्या होता है? ट्रेडर क्या करता है? व्हाट डज दे डू? व्हाट डज ही डू? अच्छा, दे यूजली सेल और बाय. नाउ ट्रेडर्स फॉर लेमेन टर्म्स बताता हूँ, वो क्या करेंगे? वो मिडिल मैन का काम करते हैं. वो ना कभी कोई चीज़ बनाते हैं, वो कुछ नहीं करते. वो सिर्फ सामान बना बनाया है, उसको अपने डिजायर्ड लोकेशन पे या जहाँ पे डिमांड है वहाँ पहुँचा देते हैं. वो स्टॉक भी नहीं रखते हैं. बहुत सारे ट्रेडर्स जो हैं वो स्टॉक भी नहीं रखते हैं. वो क्या करते हैं? बस ऑर्डर निकाले, कंपनी को फोन किया, माल आया, माल डायरेक्टली वहां पहुंच गया. ये ट्रेडर का काम है. ठीक है, उसी तरह ऑनलाइन वर्ल्ड में मान लीजिए कि मेरे पास एक प्रोडक्ट है, मैं जूते बेचता हूं. ठीक है, मैं ऑनलाइन के वर्ल्ड में ऐड चला के कस्टमर तक पहुंच रहा हूं, डिफरेंट टेक्निक्स को यूज करके कस्टमर तक पहुंच रहा हूं. लेकिन अगर वहीं एक चीज हो जाए कि मेरे साथ शाश्वत जुड़ जाए, शाश्वत कहे कि मैं आपके जूतों को बेचूंगा, लेकिन मैं क्या, मैं स्टॉक नहीं रखने वाला, मैं आपके जूतों का स्टॉक नहीं रखने वाला, मैं एडवर्टाइज़ करूँगा, मैं व्हाट्सएप में अपना एडवर्टाइज़ करूँगा, मेरे पास 2000 लोग हैं मेरे कॉन्टैक्ट में, हर दिन मेरे स्टेटस को एटलीस्ट 500 लोग देखते हैं, तो मैं अपने हिसाब से करूँगा. मैं यूट्यूब पे वीडियो भी चलाता हूँ और मेरे पास 2 मिलियन व्यूअर्स हैं, तो मैं आपका एफिलिएट बन जाऊँगा और मैं स्टॉक नहीं रखूँगा, लेकिन मैं आपका एडवर्टाइजमेंट करूँगा, आप मेरे को कितना कमीशन दोगे? तो बोलेगा ठीक है, चलो मेरा तो बेनिफिट ही हो रहा है, मैं 10% आपको एफिलिएट इनकम दूंगा. तो इसका मतलब क्या हुआ कि आप खाली ऑर्डर निकाले, मतलब आप एक ऑनलाइन डिजिटल ट्रेडर बन गए. यू आर नॉट मैन्युफैक्चरिंग द प्रोडक्ट, यू आर जस्ट क्रिएटिंग अ डिमांड एंड पीपल आर बाइंग फ्रॉम यू. यू आर नॉट डूइंग एनीथिंग, द कंपनी इज शिपिंग द प्रोडक्ट इन मोस्ट ऑफ द केसेस. ये हो गया एफिलिएट मार्केटर. कुछ नहीं है, सिंपल लैंग्वेज में एक ट्रेडर ही है, वो ऑनलाइन ट्रेडर ही है. ठीक है, तो उसको क्या फ़ायदा होगा? देखो अब जैसे कई बार हम लोग सर्च करते हैं, एग्जांपल क्या समझेंगे तो विल गेट टू नो. बेस्ट स्मार्टफोन अंडर 15,000. ठीक है, अब गैजेट 360 एक वेबसाइट है, हम सबको पता है गैजेट 360 किस तरह का वेबसाइट है. ये कॉमनली इंफॉर्मेशन देता है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, नए नए इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट से रिलेटेड देता है वेबसाइट. अब जैसे ही मैं इस वेबसाइट को खोला, एक तो पहले AMD का एडवर्टाइजमेंट है, और AMD क्या बनाता है आप लोगों को पता है, AMD प्रोसेसर्स बनाते हैं, ग्राफिक्स बनाते हैं. ठीक है, तो अब उसका एडवर्टाइजमेंट था. अब ये AMD का एडवर्टाइजमेंट कौन रन कर रहा है? हो सकता है AMD खुद रन कर रहा हो या फिर रिलायंस डिजिटल रन कर रहा हो. थोड़ा अंदर समझेंगे तो यहाँ पे आपको तीन चीज़ दिख रहा है, AMD Ryzen दिख रहा है, Windows 11 दिख रहा है और Reliance Digital दिख रहा है. तो कई बार ऐसा होता है कि तीनों मिलके पैसा दे रहे हैं इस ऐड को रन करने के लिए. तीनों का अलग अलग पार्ट होगा, Reliance अलग दे रहा है, Windows अलग दे रहा है, AMD अलग दे रहा है. इफ़ यू टॉक अबाउट इंडस्ट्री इन डेप्थ, आप जो ये अपने लैपटॉप पे कई बार आप देखते हैं ना, विंडोज का स्टिकर लगा हुआ है या इंटेल का स्टिकर लगा हुआ है, सो टू प्लेस दैट स्टिकर ऑन द लैपटॉप इवन दे आर पेइंग. एंड व्हेन दीज कंपनीज, लेट्स से फॉर एग्जांपल MI इज अ ब्रांड विच इज पुटिंग i5-11 चिप इनटू देयर सिस्टम एंड देयर इज विंडोज 11 प्री लोडेड इन इट, तो क्या होगा,
एमआई के जो एड बजट हैं, जो वो ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं, उसमें विंडोज़ भी उनको पैसा दे रहे हैं। मान लीजिए उनका क्वार्टर का बजट 1 करोड़ रुपया है, इस क्वार्टर में 1 करोड़ रुपीज़ देव टू स्पेंड, तो 20 लाख रुपीज़ एएमडी दे रहा होगा, इंटेल दे रहा होगा, 30 लाख रुपया विंडोज़ दे रहा होगा, और एमआई खुद 50 लाख रुपया खर्च कर रही होगी। ये इंटरनली इस तरीके से काम करता है। तो पहले तो जब हम लोग गैजेट 360 पर लैंड किए, हमारा पर्पज़ था 15,000 रुपीज़ के अंदर मोबाइल क्या है वो खोजना। लेकिन यहाँ पे हम लोग एड्स देख रहे हैं, यहाँ एक ऐड है, यहाँ एक ऐड प्लेस हो रखा है, यहाँ एक ऐड प्लेस हो रखा है, ये सारे भी एड्स ही हैं। और ये क्या है, ये एफिलिएट लिंक्स हैं। मैं जैसे ही इस पर क्लिक करके परचेज करूँगा, एक ऑर्डर क्लोज करूँगा, तो होगा क्या, उस ऑर्डर का कुछ अमाउंट, कुछ कमीशन गैजेट 360 वेबसाइट को चले जाएगा। तभी ना इन लोग इतना मेहनत करके, इतने सारे डिटेल्स निकाल के, इतने सारे कंपैरिजन निकाल के, हर जगह का लिंक यहाँ पे डाले हुए हैं। आपको समझ में आया ये बिज़नेस मॉडल क्या है? अभी ये एक और चीज़ है, देखो, टबूला फीड, ये क्या है पता है किसी को? आइडिया है टबूला? एक बार इस पे क्लिक करते हैं। हाँ, एक हल्के से सेकंड के लिए एक चीज़ हुआ था, आप लोगों ने देखा था या नहीं मुझे पता नहीं। ऊपर यूआरएल की तरफ देखिएगा, है ना, यूआरएल होपफुली आपको विजिबल है। अब इंटरनेट बहुत फास्ट है तो पता नहीं चल रहा है। वो एक टीसी करके कुछ, एक तो यूआरएल चेंज होता है पहले, टीआरसी। वापस क्लिक कर रहा हूँ, दिख रहा है tabula.com। जिस तरीके से गूगल एडसेंस एड्स लगवाता है, तो गूगल के एड पॉलिसी में ना बहुत सारे एड्स आप नहीं चला सकते। जैसे कि एक एमएलएम का एड आप नहीं चला सकते। आप एक हाइपोथेटिकल कंडीशन, जैसे कि कई बार आप लोगों ने हेयर लॉस का एड देखा होगा कि एक तरफ दिखा रहा है गंजा सिर और दूसरी तरफ दिखा रहा है बहुत सारे बाल उग गए हैं। इस तरीके के जो एड्स हैं ना, जहाँ पे हम लोग एक एक्सपेक्टेशन, मतलब हाइपोथेटिकल एक्सपेक्टेशन सेट कर रहे हैं ऑडियंस के लिए, या कहीं स्पैम कर रहे हैं ऑडियंस को, उस तरीके के एड्स को गूगल चलाने का परमिशन नहीं देता है। तो दैट इज़ वेयर दीज प्लेटफॉर्म्स, टबूला एड्स, दे कम इन टू प्ले। समझ में आया बात? क्लियर है? तो इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है टबूला फीड। तो हम लोग बात कर रहे थे एफिलिएट इनकम किस तरीके से होता है, और वाई पीपल और एफिलिएट मार्केटर्स दे ऑल्सो राइट सो मच कॉन्टेंट, किस तरीके से एंटायर इंडस्ट्री काम करता है। राइट, यहाँ तक किसी को कोई डाउट है? ये तीनों चीज़ हम लोगों ने अभी जस्ट कवर किया, ठीक है? गाइज, यहाँ तक कोई डाउट? एनी क्वेश्चंस? नहीं, ठीक है। सो विल टेक अ 5 मिनट्स ऑफ ब्रेक, 5-10 मिनट, 5-7 मिनट्स ब्रेक लेंगे। 28 हुआ है, 128, विल गेट बैक बाय 135। ओके,